विधानसभाओं में आपको कोई एंट्री नहीं है। हम खुद चाहते हैं, हमारे मन में हम डिस्कस करते हैं कि ऐसे पत्रकारों को कोई भी आधार बना के मिनिमम कोई फार्मूला तय करके सोशल मीडिया, जो कि रियल मीडिया इस देश का, देश की आवाज है, उनके लोगों को यह हक दिलाने के लिए देश की जनता और बल्कि देश के वकील इसमें आप अग्रणी भूमिका हम निभाने वाले हैं। आप लोगों के लिए हम ये सोचते हैं, और ताकि आप लोगों को वो सब चीजें कवर करने का मौका मिले जो इस देश के अंदर हो रहा है और जो आप लोगों की ड्यूटी है, क्योंकि देश आपसे प्यार करता है। क्यों कह रहा हूँ कि मैं बात कहीं पर कह चुका हूँ, और कोर्ट में भी, कोर्ट के प्रेशर में भी ये बातें हो गई हैं। वो क्यों है? कोर्ट का काम है न्याय करना, फैसले देना नहीं है। मगर सुप्रीम कोर्ट के जज खुद कह गए हम तो जजमेंट करते हैं, न्याय व्याय का कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि हम फाइनल है, इसीलिए हमारी बात मानी जाती है, हम हमेशा ठीक होंगे, ये भी बात नहीं है। न्याय का एक ही आधार है, आपके किए हुए फैसले से दोनों पार्टियों के बीच में बिगड़ा हुआ भाईचारा पुनर्स्थापित होता है तो आपका फैसला नहीं न्याय है। आपका पार्लियामेंट में बनाया हुआ कानून देश को जोड़ने का काम करता, समानता का काम करता, भाईचारे को बढ़ाने का काम करता है, सबके चेहरे पे मुस्कुराहट लाने का काम करता, तो आपने सही कानून बनाया। सिंपल, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो साथियों, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से करने की कभी जरूरत नहीं। आज के वकीलों ने नबज पकड़ ली इस बात की कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट वकील कम जज ज्यादा कर रहे हैं देश के अंदर, और आज के दिन वो वहम भी निकल गया है कि देश में चर्चा हो फैसलों की, जजों पे चर्चा ना हो, जज का नाम ना हो, मगर हम अपने घर में बैठ के, हमारे पे कोई रोक नहीं है कि जज के नाम का जिक्र ना हो। वो जज कोई आइवरी टावर में रहने वाले लोकतंत्र में, राजा की कोर्ट में ऐसा हो सकता है। आप कोई गड़बड़ करे, कोई जज बदमाशी करे, तो मैं सच्चाई बता रहा हूं तो कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं। देश का कानून है, सच्चाई बताने में, रियलिटी बताने में कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं, किसी की हिम्मत नहीं, ना वकीलों की ना जजों की, कि कोई इस पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट चलाए। सिर्फ और सिर्फ ये डराने की बात थी, बहुत डर चुका थे, सब डरने की कोई जरूरत नहीं, पत्रकारों को तो डरने की कोई जरूरत नहीं। और इस प्लेटफॉर्म से मैं ओपनली ये पूरे देशवासियों को, क्योंकि इस प्लेटफॉर्म के साथ बहुत लोग जुड़े हुए, सामने बेशक मैं दिखाई दिया, दिखाई दिया, हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट को बर्दाश्त नहीं कर सकता। ये देश अब बहुत हो चुका, और इस कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में भी मैक्सिमम सजा 6 महीने की है, तब भी दूसरे पक्ष को सुने बगैर नहीं दी जा सकती। ये कोई काले पानी की सजा नहीं है कि आपको कोई भी दलील नहीं और आपको फांसी पे लटका दिया जाएगा। तो इसलिए इसको मैं इंडिविजुअल तौर पे कहता हूँ बंदर घुड़की। और कोर्ट अगर सही काम करती है तो उनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाने की जरूरत कहाँ है? किसी भी जज को, किसी भी कोर्ट को डरने की जरूरत ही नहीं कि मेरी कंटेम्प्ट हो गई। अगर आप अच्छा काम करते, कंटेम्प्ट कहाँ, आपका तो स्वागत होगा, आपकी तो जय जयकार होगी। तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट से ज्यादा फड़कने की जरूरत नहीं, बहुत फड़क चुका देश, अब इसमें कोई फड़कने की जरूरत नहीं है। एक अशोक जी, चित्रांशी जी और सारे साथियों, एक बात पे ध्यान देना, इस देश में एक डेमोक्रेसी के ऊपर बहुत लैकुना है, और एक राम बहादुर राय जी भी इंदिरा गांधी कला केंद्र के अध्यक्ष हैं आजकल, वो भी पत्रकार थे शायद, उनका भी बड़ा प्रिय विषय है। मेरे को भी वो कहते हैं मेरे जीते जी ये काम हो जाएगा क्या? मका आप जहाँ बैठे हो, चिपके हो बैठे हो, अगर वहीं से आप आवाज लगाओ दाड़ के तो अभी हो जाएगा। मका मरने का इंतजार क्यों कर रहे हो? वो क्या काम है इस देश में? अब पंचायती राज, यहाँ भी शब्द गड़बड़ यूज हो रहा है, राजवाज का कोई चक्कर नहीं, नाम भी हमने गलत अभी अडॉप्ट किए हुए हैं। सरकार, पंचायती राज एक्ट, राजवाज कुछ नहीं, पंचायती व्यवस्था। और उसमें क्या है, पंच, सरपंच, पार्षद, जिला ब्लॉक समिति के मेंबर, जिला परिषद के मेंबर, इन सब को एक डीएम सस्पेंड कर सकता है। ये शीर्षासन है इस देश के लोकतंत्र पे, लोकतंत्र की हत्या। राजीव गांधी जब प्रधानमंत्री था तो तब ये कानून आया था, और राजीव गांधी का बेटा आजकल अपोजिशन में एक मुखर भूमिका निभा रहा है। वहां तक भी बात पहुंची, और सबकी जिम्मेवारी, किसी एक परिवार की, एक आदमी की जिम्मेवारी नहीं। एमएलए और एमपी को कोई सस्पेंड नहीं कर सकता, सरकारी कर्मचारी, क्योंकि जनप्रतिनिधि हैं वो पार्लियामेंट में बकवास करते हैं तो सस्पेंड किए जा सकते हैं उस सेशन में, या कोई एक्ट ऐसा है कि 2 साल की सजा होगी तो वो उनका पद जा सकता है। मगर पंच, सरपंच जो असली धुरी हैं डेमोक्रेसी की, उनको अफसर सस्पेंड कर सकते हैं। इसलिए वो गुलाम बने हुए हैं हर जगह स्टेट में। अब चाहे बीजेपी की सरकार हो, चाहे कांग्रेस की है, अगर अपोजिशन ईमानदार है इस मामले में, तो अपोजिशन की जहां सरकारें हैं
वो इस सारे अपने जो स्टेट के कानून है उसमें से ये कॉलम हटाया जाए। ये हर स्टेट के कानून में है ये गड़बड़ घोटाला। इसलिए इस लोकतंत्र को स्थापित करने में आप सारे पत्रकारों को मदद करनी, जनप्रतिनिधि को कोई भी सस्पेंड ना कर पाए, सरकारी मुलाजिम खासतौर पर, क्योंकि सरकारी मुलाजिम मदारी का बंदर बन जाता है अपनी प्रमोशन के लिए, ट्रांसफर के लिए, या कुछ करप्शन कर लिया उसको दबाए रखने के लिए वो यसमैन हो जाता है। तो ये बड़ी गड़बड़ है इस देश के अंदर। तो इस पे थोड़ा सा आप लोग ध्यान देंगे और इसमें कहीं ना कहीं किसी प्रोग्राम में इस तरह की बातें आए तो आप जरूर इसमें अपने अपने रोल अदा करने की कोशिश करें। और जब भी नेक्स्ट प्रोग्राम में हम उन सारे वकीलों को भी बुलाएंगे, कुछ रिटायर्ड जज भी हैं जो इससे जुड़े हुए हैं, उन सबको बुलाएंगे। और देश के और सोशल मीडिया पे, आपके मीडिया पे जो लोग आप लोगों के प्रोग्राम में शिरकत करते हैं, उस तरह के सब लोग इसमें शामिल हों। और उसमें सारी आयोजन की जिम्मेदारी एडवोकेट्स की रहेगी, सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को इकट्ठा बिठाने के लिए, ताकि इस देश की आवाज बुलंद हो सके और आप बिल्कुल निर्भीकता से, और चाहे वो चीफ जस्टिस हो, चाहे इस देश का प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे कोई मुख्यमंत्री हो, किसी के भी खिलाफ आप बोलने में बिल्कुल हिचके ना। तब जाके ये मामला फिट बैठेगा। और इतने सारे लोग जब इकट्ठे हो जाएंगे तो सोचने का नहीं, फिर बल्कि आप डिसाइड करोगे कि आप लोगों के लिए, जैसे सुप्रीम कोर्ट में, पार्लियामेंट में कवरिंग के लिए, सरकारी महकमों में कवरिंग करने के लिए यू आर नॉट अलाउड टू एंटर, विधानसभाओं में आपको कोई एंट्री नहीं है। हम खुद चाहते हैं, हमारे मन में हम डिस्कस करते हैं कि ऐसे पत्रकारों को कोई भी आधार बना के, मिनिमम कोई फार्मूला तय करके, सोशल मीडिया जो कि रियल मीडिया इस देश का, देश की आवाज है, उनके लोगों को यह हक दिलाने के लिए देश की जनता और बल्कि देश के वकील इसमें आप अग्रणी भूमिका हम निभाने वाले हैं। आप लोगों के लिए हम ये सोचते हैं, और ताकि आप लोगों को वो सब चीजें कवर करने का मौका मिले जो इस देश के अंदर हो रहा है, और जो आप लोगों की ड्यूटी है, क्योंकि देश आपसे प्यार करता है। एक्चुअली ये जो फ्री स्पीच का इशू है, अभी नेपाल में गवर्नमेंट ने एक सोशल मीडिया बिल करके पार्लियामेंट में पेश किया है। तो अभी पिछले हफ्ते ही वहाँ एक प्रोटेस्ट प्रोग्राम हुआ था जिसमें मैंने अपना लेक्चर दिया था। तो मेरा ये मानना था कि सोशल मीडिया अभी बहुत पावरफुल हो चुका है और जिससे नेपाल की सरकार भी डर रही है। तो सोशल मीडिया को इसको नियंत्रण करना चाहती है, क्योंकि जो आवाज़ मुखरित हो रहे हैं सोशल मीडिया के मार्फत से, और जिससे सरकार को से सवाल पूछे जा रहे हैं, सरकार को अकाउंटेबल बनाने की कोशिश हो रही है, और सरकार इस चीज़ को पसंद नहीं करती है। क्योंकि यदि भ्रष्टाचार होता है तो नेपाल की सोशल मीडिया में ये सवाल उठता है। यदि वहाँ यदि मिसयूज होता है, पावर का एब्यूज होता है, तो नेपाल की सोशल मीडिया में प्रमुखता के साथ, प्रखरता के साथ ये सवाल उठता है। कभी कभार क्या होता है कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया होता है वो इस चीज़ को नहीं उठाता है, लेकिन सोशल मीडिया तो बहुत पावरफुल है। एक आम किसान भी सोशल मीडिया यूज करता है, मजदूर भी यूज कर सकता है। आप जब तक एक बहुत बड़े नेता नहीं होंगे या बहुत बड़े बुद्धिजीवी नहीं होंगे, तब तक आपका इंटरव्यू तो नहीं छपेगा। लेकिन एक आम आदमी भी सोशल मीडिया में अपनी बात रख सकता है, अपनी आवाज़ को पहुंचा सकता है। तो सोशल मीडिया की जो पावर है, इससे नेपाल की सरकार भी वाकिफ है। तो इसलिए वो ये चाहते हैं कि इस चीज़ को वो नियंत्रण नहीं, वांट टू एलिमिनेट। तो ये बहुत खतरनाक चीज़ है। इससे एक नेपाल में एक डेमोक्रेटिक वैसे सिस्टम है। नेपाल में भी फंडामेंटल राइट्स चैप्टर है कॉन्स्टिट्यूशन में, जिसने फ्री स्पीच को एज ए फंडामेंटल राइट्स इंश्योर किया है। नेपाल में भी सूचना का हक है, राइट टू इंफॉर्मेशन, वो भी कॉन्स्टिट्यूशनली गारंटेड राइट है। नेपाल में भी नेपाल के कॉन्स्टिट्यूशन में ये संचार का हक, ये भी कॉन्स्टिट्यूशनली गारंटेड राइट है। और फ्री स्पीच ये भी गारंटेड है। इसमें कुछ रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लग सकते हैं, लेकिन एक चीज़ हम लोग को ये समझना होगा कि रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन का मतलब ये है कि इन द नेम ऑफ रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन वो आप होलसेल बैन नहीं कर सकते हैं। द राइट इज ए फंडामेंटल, रिस्ट्रिक्शन इज नॉट फंडामेंटल। वो रेस्ट्रिक्शन के नाम में आप उसको एलिमिनेट करना चाहते हैं, तो कोई भी रेस्ट्रिक्शन वो डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी बोलते हैं, समानुपातिकता का सिद्धांत। अर्थात राज्य क्या क्या हासिल करे, जैसे पब्लिक सिक्योरिटी आया, पब्लिक डिसऑर्डर की इशू है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का है, तो इसमें एक प्रोपोर्शनैलिटी का डॉक्ट्रिन अप्लाई होना चाहिए। उसमें एक माइंड
प्रयोग होना चाहिए। और कोर्ट हैज एवरी राइट टू टेस्ट द रीजनेबिलिटी ऑफ रिस्ट्रिक्शन। अनरीजनेबल रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकते हैं। लेकिन अभी क्या कर रही है, अभी नेपाल में भी, मैं भारत के बारे में तो आप लोग ही ज़्यादा जानकार हैं, उसके बारे में आप लोग बता ही रहे हैं। मैं नेपाल के बारे में बात कर रहा हूँ कि नेपाल में भी अभी फ्रीडम पर, फ्री स्पीच पर बहुत खतरा मंडरा रहा है। सरकार फ्री स्पीच को कंट्रोल करना चाहती है, क्योंकि सरकारों का जो इनहेरेंट कैरेक्टर क्या है कि वो अथॉरिटेरियन होना चाहती है, टोटलिटेरियन होना चाहती है। नेपाल की सरकार भी कोई आलोचना नहीं सुनना चाहती है। जो नेपाल के भी सत्ता में बैठे हुए लोग हैं, वो अपनी आलोचना नहीं सुनना चाहते। वो जो करप्शन कर रहे हैं, वो उसको छिपाना चाहते हैं। लेकिन मीडिया में ये चीज़ तो आ रही है, तो इसलिए ये मीडिया को से सोशल मीडिया ये पावरफुल टूल है, इसको दबाया नहीं जाना चाहिए। और नेपाल के कंटेक्स्ट में मैं ये कहूँगा कि अभी ये जो बिल आया है, हम लोगों ने बात किया है, मैंने तो पब्लिकली इस चीज़ को बोला है, पब्लिक स्पेस में बोला है कि नेपाल को सरकार को इस मीडिया बिल को वापस लेना चाहिए, क्योंकि इन द नेम ऑफ रेगुलेशन आपको उसको एलिमिनेट करना चाह रहे हैं और उसमें कोई डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोपोर्शनलिटी नहीं है और वो भी कोई सेंस नहीं है। जैसे एक होता है एक होता है प्रोटेक्टेड स्पीच और अनप्रोटेक्टेड स्पीच। ऑफ कोर्स कोई स्पीच के नाम में गाली गलौज बक रहा है, अश्लीलता फैला रहा है, ऑफ कोर्स दैट कैन बी रेगुलेट। लेकिन कोई सरकार की आलोचना करता है, सरकार का में बैठे हुए लोग जो करप्शन कर रहे हैं उसको एक्सपोज करता है, तो दैट इज अ प्रोटेक्टेड स्पीच। उस स्पीच को आप कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि सिटीजन हैव एवरी राइट टू मेक द गवर्नमेंट अकाउंटेबल। सरकार को अकाउंटेबल कर बनाने का, सवाल पूछने का अधिकार नागरिक को है। तो मैं नेपाल के कंटेक्स्ट में इतनी बात रखा। मैं मल्लिक जी को मैं तहे दिल से धन्यवाद दूंगा कि मुझे नेपाल के कंटेक्स्ट में भी कुछ बातें रखने का मौका मिला। लेकिन एक ही चीज़ मैं कहूँगा कि ये जो फ्रीडम है, फ्रीडम इज़ नॉट फ्री। फ्रीडम के लिए लड़ना भी पड़ता है, फ्रीडम के लिए आवाज़ भी उठाना पड़ता है, फ्रीडम के लिए सेक्रीफाइस भी करना पड़ता है। तो ये सरकारें कभी भी नागरिक की जो स्वतंत्रता है उसको ऐसे ही गिफ्ट के रूप में नहीं देना चाहती। तो वी हैव टू एसर्ट आवर स्पेस। अपना जो फ्रीडम है उसको एसर्ट करना पड़ता है, उसके लिए सेक्रीफाइस करना पड़ता है। थैंक यू सो मच। अगर आपको लगता है कि हमारा काम बहुजन समाज के लिए महत्वपूर्ण है, तो आप हमें आर्थिक सहयोग के लिए सीन दिखाए गए QR कोड स्कैन और फोन पे और गूगल पे और UPI और बैंक अकाउंट में कर सकते हैं। फोन पे, गूगल पे 9250529129, UPI 9250529129@YBL। बैंक अकाउंट स्टेट बैंक ऑफ इंडिया AC 1042994628, IFSC कोड SBIN 00066563। आपका छोटा से छोटा सहयोग समाज और हमें और मजबूत करेगा, जिससे हमें बहुजन पत्रकारिता में और निष्पक्ष बनाने में मजबूत करेगा। जय भीम, जय भारत।